मैंने अपना पीसी मोडेक्स कंप्यूटर से परचेज़ किया था और ये मुझे विदिन 10 डेज़ मेरे घर पे डिलीवर हुआ। जल्दी से मैं इसको कमरे में ले आया और अनबॉक्सिंग करने लगा। वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती, इसकी पैकेजिंग काफ़ी धांसू कर रखी है मोडेक्स ने। थैंक्स टू मोडेक्स। काफ़ी अच्छी लगी मुझे आपकी सर्विस। बहुत ही ज़्यादा इन्होंने लगा रखी है, बहुत सारा बबल रैप है और मुझे नहीं लगता कि इसकी वजह से कुछ भी डिफेक्ट वगैरह आ सकता है। वैसे आप सबको रिकमेंडेशन है कि जब भी आप मोडेक्स से पीसी डिलीवर हो आपके घर पे तो वीडियो ज़रूर बनाएं। देखो हमारा पहले आ गया सीपीयू, फिर आया ग्राफिक कार्ड RTX 3060 मैंने परचेज़ किया था 12 GB। उसके बाद PSU और ये रहा हमारा मदरबोर्ड। फिर बॉक्स को खोलने के बाद दोबारा से बबल रैप था सीपीयू के ऊपर, तो मैं उसको रिमूव कर रहा था फटाफट और ये मैंने टेबल पे रखा। इसका साइड पैनल खोलते हुए आपको बहुत अटेंशन देना पड़ेगा कि ये गिर भी सकता है। मेरा गिरने वाला था पर मैंने बचा लिया। इसके अंदर भी पैकेजिंग करके भेजी हुई है। ग्राफिक कार्ड जो है हमारा बबल रैप में आया है। फिर मैंने अपना पीसी प्लग किया, अभी टीवी के साथ ही प्लग किया क्योंकि मेरा मॉनिटर 1-2 दिन बाद डिलीवर होगा। और हाँ, फर्स्ट बूट काफ़ी अच्छा लगा। स्पाइडरमैन का वॉलपेपर इन्होंने लगा के दिया था। साथ में विंडो की भी मुझे फ्री मिली थी, वो नेक्स्ट डे मैंने क्लेम कर ली थी।
तो भाई पीसी तो आप सब देख ही चुके होंगे, काफ़ी सही लग रहा है यार पीसी। सेटअप में अभी टेबल थोड़ी छोटी पड़ रही है, मैं न्यू टेबल बनवाऊँगा तब अपना पीसी रोटेट करके रखूँगा, तब शायद और अच्छा लगेगा। तो बताओ यार कमेंट करके कैसा लगा। बाकी ये पूरा पीसी मेरे को 56,000 के आसपास पड़ गया था। इसमें रैम अभी 8 GB है। इन फ्यूचर मैं पैसे सेव करके 16 GB और लगवाऊंगा इसके अंदर। और मॉडेक्स से परचेज़ करने का मेरा मेन मोटिव यही था कि वहाँ पे थोड़े प्राइजेज़ भी अच्छे थे और इंश्योरेंस मेरे को सारा कुछ सही मिल रहा था। ट्रस्टेड है यार मॉडेक्स। काफ़ी सारे रिव्यूज़ मैंने यूट्यूब पे चेक करे, आप सबको भी मैं यही रिकमेंड करूँगा, पहले आप कहीं से भी पीसी बनवाओ तो रिव्यू ज़रूर देखना।